बारिश का मौसम प्लांट्स के लिए सिर्फ पानी लेकर नहीं आता, ये उनकी ग्रोथ, उनकी ब्यूटी और उनकी केयर को समझने का भी एक खूबसूरत मौका होता है। लेकिन याद रखिए, हर प्लांट को ज़्यादा पानी नहीं बल्कि सही केयर चाहिए। हे गार्डन लवर्स, वेलकम बैक टू बबली होम्स गार्डनिंग। आज का वीडियो स्पेशली मेरे उन प्लांट लवर्स के लिए है जिनको वॉन्डरिंग ज्यूज या ट्रांडेस्कांटिया की ब्यूटीफुल, कलरफुल और फास्ट ग्रोइंग फॉलिएज बहुत पसंद है। रेनी सीज़न में मेरा वॉन्डरिंग ज्यू भी काफ़ी लश और हेल्दी हो जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मौसम में इस प्लांट को केयर करते वक्त कुछ छोटी छोटी मिस्टेक्स इसकी ब्यूटीफुल ग्रोथ को डैमेज भी कर सकती है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे वॉन्डरिंग ज्यू केयर इन रेनी सीज़न के बारे में, स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले बात करते हैं लाइट की। वॉन्डरिंग ज्यू को ब्राइट लाइट बहुत पसंद है। रेनी सीज़न में आसमान क्लॉडी रहता है और सनलाइट भी सॉफ्ट होती है, इसलिए प्लांट को ऐसी जगह रखना बेस्ट है जहां उसे ब्राइट, फिल्टर्ड या इनडायरेक्ट लाइट मिलती रहे। अगर आपका प्लांट आउटडोर है तो इसे ब्राइट शेड या पार्शियल शेड में रखें। स्ट्रॉन्ग आफ्टरनून सनलाइट में डायरेक्टली रखने से लीव्स स्कॉर्च हो सकते हैं, और अगर लाइट बहुत कम होगी तो प्लांट की ग्रोथ लेगी हो सकती है और इसका ब्यूटीफुल पर्पल सिल्वर कलर्स भी डल पड़ सकते हैं। मुझे पर्सनली इसका कलरफुल फॉलिएज तब और भी ब्यूटीफुल लगता है जब इसे प्रॉपर ब्राइट लाइट मिलती है। रेनी सीज़न में वाटरिंग। अब आती है सबसे इम्पॉर्टेंट बात, वाटरिंग। रेनी सीज़न में हम अक्सर एक मिस्टेक कर देते हैं। हम सोचते हैं वेदर ह्यूमिड है तो प्लांट को भी एक्स्ट्रा पानी चाहिए, लेकिन वॉन्डरिंग ज्यू को कॉन्स्टेंटली सॉगी सॉइल बिल्कुल पसंद नहीं। इसलिए मैं कभी भी सिर्फ कैलेंडर देखकर वाटर नहीं करती। मैं पहले सॉइल चेक करती हूँ। अपने फिंगर सॉइल में अप्रॉक्सीमेटली 1 to 2 इंचेस तक इंसर्ट करके देखिए। अगर ऊपर की सॉइल ड्राई फील हो रही है तब वाटरिंग कीजिए। अगर सॉइल ऑलरेडी मॉइस्ट है तो पानी देने की कोई ज़रूरत नहीं, स्पेशली रेनी सीज़न में जब ह्यूमिडिटी हाई हो और पॉट को बारिश का पानी मिल रहा हो तो वाटरिंग और केयरफुली करनी चाहिए। और जब वाटर करें तो अच्छी तरह वाटर कीजिए जब तक ड्रेनेज होल्स से एक्स्ट्रा वाटर बाहर ना आ जाए। लेकिन सॉसर या पॉट के नीचे स्टैंडिंग वाटर कलेक्ट नहीं होना चाहिए। रेनी सीज़न में ड्रेनेज का रोल और भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है। आपका पॉट ब्यूटीफुल हो सकता है, लेकिन अगर उसमें ड्रेनेज होल्स नहीं हैं तो प्लांट्स के रूट्स के लिए प्रॉब्लम हो सकती है। वॉन्डरिंग ज्यू के लिए वेल ड्रेनिंग सॉइल और ड्रेनेज होल्स वाला पॉट बेस्ट है, क्योंकि मॉइस्चर रहनी चाहिए लेकिन वाटर लॉगिंग नहीं। अगर सॉइल कंटिन्यूसली वेट रहेगी तो रूट्स वीक होने लग सकती हैं और स्टेम भी सॉफ्ट या मशी हो सकती है। इसलिए रेनी सीजन का गोल्डन रूल है, मॉइस्ट सॉइल इज़ गुड बट सॉगी सॉइल इज़ नॉट। अब बात करते हैं सॉइल की। वॉन्डरिंग ज्यू को ऐसी सॉइल चाहिए जो मॉइस्चर को कम्प्लीटली ड्राई नहीं होने दे, लेकिन एक्स्ट्रा वाटर को होल्ड करके भी ना रखे। मैं जनरली वेल ड्रेनिंग पॉटिंग मिक्स प्रिफर करती हूँ। आप नॉर्मल पॉटिंग सॉइल के साथ ड्रेनेज इम्प्रूव करने के लिए परलाइट या कोई सूटेबल एयरी मटेरियल यूज़ कर सकते हैं। सॉइल लूज और एयरी होनी चाहिए ताकि रूट्स को एयर मिलते रहे, और रेनी सीज़न में हेवी कॉम्पैक्ट सॉइल से बचना स्पेशली इम्पॉर्टेंट है। वॉन्डरिंग ज्यू को ह्यूमिडिटी अच्छी लगती है और रेनी सीज़न में नेचर खुद ह्यूमिडिटी प्रोवाइड कर देता है, इसलिए यूजुअली एक्स्ट्रा ह्यूमिडिटी क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन एक बात याद रखिए, हाई ह्यूमिडिटी के साथ गुड एयर फ्लो भी ज़रूरी है। अगर प्लांट को बिल्कुल क्लोज्ड और एयरलेस कॉर्नर में रखेंगे,
स्पेशली जब लीव्स कंटिन्यूसली वेट रहेंगे तो फंगल प्रॉब्लम का रिस्क बढ़ सकता है। इसलिए प्लांट को फ्रेश एयर और ब्राइट लाइट दोनों मिलनी चाहिए। अब मेरी फेवरेट केयर, प्रूनिंग। वॉन्डरिंग ज्यू एक फास्ट ग्रोइंग ट्रेलिंग प्लांट है। कभी कभी इसकी स्टेम बहुत लॉन्ग हो जाती है और पॉट के अंदर प्लांट स्पेस या लेगी दिखने लगते हैं। ऐसे टाइम पर प्रूनिंग करने से बिल्कुल मत डरिए। हेल्दी स्टेम को नोट के थोड़ा ऊपर से ट्रिम कीजिए और जो कटिंग मिलेंगी उनको थ्रो करने की ज़रूरत नहीं। आप उन्हीं कटिंग से अपने एग्जिस्टिंग पॉट को और भी फुल और बुशी बना सकते हैं। एक्चुअली वॉन्डरिंग ज्यू की ब्यूटी फुल बुशी लुक के लिए रेगुलर पिंचिंग और प्रूनिंग बहुत यूज़फुल होती है। मुझे तो लगता है गार्डनिंग में प्रूनिंग का मतलब प्लांट को छोटा करना नहीं बल्कि उसकी फ्यूचर ग्रोथ को ब्यूटीफुल बनाना है। अब एक इम्पॉर्टेंट हैबिट जो हर प्लांट पेरेंट को डेवलप करनी चाहिए, रेगुलर पेस्ट इंस्पेक्शन। वॉन्डरिंग ज्यू जनरली इजी केयर प्लांट है, लेकिन फिर भी आपको लीव्स के नीचे और स्टेम्स के जॉइंट्स को ऑकेजनली चेक करना चाहिए। सीजन में प्लांट की ग्रोथ फास्ट हो सकती है, लेकिन फर्टिलाइज़र का मतलब ये नहीं कि हम बार बार फीडिंग स्टार्ट कर दें। अगर प्लांट एक्टिवली ग्रो कर रहा है, हेल्दी है और सॉइल प्रॉपरली ड्रेन होती है तो बैलेंस्ड लिक्विड फर्टिलाइज़र को डाइल्यूटेड फॉर्म में ऑकेजनली फीडिंग के लिए यूज़ कीजिए। वॉन्डरिंग ज्यू की सबसे ब्यूटीफुल क्वालिटी है इसका कलरफुल फॉलिएज। पर्पल, सिल्वर और ग्रीन शेड्स मिलकर इसका लुक बहुत अट्रैक्टिव बना देता है। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी वॉन्डरिंग ज्यू केयर इन रेनी सीजन की कंप्लीट गाइड। अगर आपके पास भी वॉन्डरिंग ज्यू है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर